एक्टिवा से खरीदूंगा। हर्षो भाई हर्षो, यहाँ पे थोड़ा पानी पियेंगे, जब ब्रीदिंग का प्रॉब्लम है वो थोड़ा सॉर्ट आउट होगा, उसके बाद हम लोग ऊपर जाएंगे। गुड मॉर्निंग। तो आज हम लोग अभी निकल रहे हैं ले से। हम लोग ठहरे थे रूफ हॉस्टल, बहुत ही अच्छा हॉस्टल था, मतलब पूरा हॉस्टल की तरह यहाँ पे था। यहाँ पे रात का हम लोग रुके थे और अभी हम लोग निकल रहे हैं यहाँ से खारदुंगला के लिए। तो हम लोग ऑलरेडी रेडी हो चुके हैं जाने के लिए और हमारा बाइक भी यहाँ पे लाइन अप हो चुका है। और ये है होटल रेबर्सडोन। 2 दिन से हम यहाँ पे रुके थे और यहाँ पे जो है बढ़िया सा हॉस्टल की जैसा सिस्टम है। और मैं अभी आपका पूरा डिस्क्रिप्शन इसमें दे देता हूँ। ये इनका कार्ड, आप कभी भी आ सकते हैं तो यहाँ पे ठहर सकते हैं। बहुत ही अच्छा होटल है और आपको गर्म पानी चाहिए, आप कुछ भी चाहिए सब दे देंगे। और ये है वो ब्रदर और वो मैम जो हमको बहुत कोऑपरेटिव किए और अब यहाँ पे रुके थे। और कभी भी आइए तो मैम का नंबर में जो कार्ड दिखा है वो कार्ड पे है, मैम को डायरेक्टली कॉल करिए तो यहाँ पे आपको हॉस्टल अलग अवेलेबल हो जाएगा। चलिए फिर मैम। अभी हम लोग निकल चुके हैं तो अभी डायरेक्ट थोड़ा टिफ़िन करेंगे और टिफ़िन करने के बाद डायरेक्ट चलेंगे खारदुंगला जो कि यहाँ से 37 किलोमीटर पे आता है। और आप लोग तो देख ही रहे कितना सारे राइडर्स, अभी 2 सुपर बाइक गए हमारे सामने से, निंजा 1000 और वो शायद टाइगर था। और देखिए आगे भी और एक जन है के पता नहीं कहाँ का नंबर है, KL, ये भी आ जा रहे हैं। और भाई लोग अभी से हमको नज़ारा दिखना शुरू हो गया है। आप लोग देख सकते हैं पूरा सामने पूरा बर्फ़ का पहाड़ है और हमारा रास्ता इस तरफ है। अभी यहाँ से हम लोग जाएंगे सीधा खारदुंगला। अरे खाना नहीं खाएंगे क्या? आगे खा लेंगे, आगे को टिफिन कर दो है ना। तेल फुल करिए, टिफिन करिए बाहरिया। उठाएगा तभी तो जीरो हो जाएगा, देख लो। अच्छा, तो अभी हम यहाँ पे ले में टैंक फुल कर रहे हैं और यहाँ पे पेट्रोल का प्राइस है 105 रुपया पर लीटर, 105.23, मतलब यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा है। तभी मैं टैंक फुल करा रहा हूँ, पता नहीं आगे क्या होगा। कितना मिलेगा ना पेट्रोल? अभी मेरा गाड़ी में तेल लग रहा है 1000 रुपये से क्रॉस हो गया, 1200 बस 1350 करके छोड़ दीजिए बस। अब मेरा गाड़ी में तेल आया 1350 का। अभी गाड़ी में पूरा पेट्रोल भी फुल कर दिए, 1350 रुपये का पेट्रोल आया गाड़ी में फुल होने के लिए। अब यहाँ से हम लोग जा रहे हैं डायरेक्ट टिफ़िन करेंगे। कल एक जगह दिखे थे, बहुत ही बढ़िया दाम पे अच्छा टिफ़िन दे रहा था। अब टिफ़िन करेंगे, टिफ़िन करने के बाद अब डायरेक्ट निकलेंगे खारदुंगला। चलिए फिर टिफ़िन करते हैं। हम अभी पहुँच चुके हैं रेस्टोरेंट में, ये है रेस्टोरेंट। और हम अभी खाएँगे 2 बॉयल्ड एग और एक आलू का पराठा, एक चाय। और हम यहाँ पे जितने भी सारे रेस्टोरेंट देखे, हम करीब 5-6 रेस्टोरेंट में खाए घूमे, यहाँ पे 2 दिन रुके। तो ये हमको सबसे सस्ता लगा खाने में, क्योंकि ये अंडे लेते हैं 15 रुपया और आलू के पराठे 30 रुपये में यहाँ पे आपको मिल जाएगा, वो भी बहुत ही बढ़िया वाला। तो अभी हम खाएंगे, खाने के बाद सीधा जाएंगे खारदुंगला। कान्हा ये भी पूरा कम्प्लीटली रेडी है। ये भी अपना 220 पूरा ऑलरेडी पैक कर दिया है, 220 के साथ कान्हा भी पूरा रेडी है, पूरा ब्लैक गगल लगा के। और ये है मेरा गाड़ी जो कि टूटा हुआ है फिर भी रेडी है जाने के लिए। और ये है अश्विनी का अप्रेलिया जो कि भूख के मारे अंदर बैठा है, वो बाहर नहीं निकल रहा है। ये पूरा भूख के मारे अंदर बैठा है, अभी बाहर निकला। ठीक है भाई, फिर हम चलते हैं। कान्हा रेडी, मिलते हैं आगे खाने के बाद। खाना भी दिखाऊंगा, खाना भी दिखाऊंगा, हम चाय भी दिखाएंगे। इस भाई के पास खाए और यहाँ पे हम जहाँ पर भी खाए, जितने जगह खाए, ये भाई के पास सबसे सस्ता लगा हमको खाना और अच्छा भी लगा।
ये यहाँ पे अंडा हो गया, मैगी हो गया और आपका आलू का पराठा हो गया, राजमा चावल हो गया, सब मिलेगा भाई के पास। और क्या क्या बनाते हो भैया? बस ये लेमन टी, कॉफ़ी, सब कुछ मिलेगा भाई। थोड़ा आपका एड्रेस और आपका नंबर बता दीजिए। सर हमारा नंबर है 7006545 ये अभी वोडाफोन मेरा ख़राब हुआ है, इस पर चैनल ही चलता है। दूसरा है 808220942226 ये अभी मेरा चल रहा है। और भाई यहाँ का एड्रेस क्या है पूरा? यहाँ का सर ये SNM के पास में SNM जो SNM हॉस्पिटल है यहाँ पे, तो हॉस्पिटल का पूरा पास में ये पूरा आप जब ले एंट्री करेंगे जो मेन स्क्वायर आता है, तो वही के पास में ही भाई का दुकान है। तो कभी भी आप आइए तो भाई के पास जरूर खाइए। यहाँ पे पूरा ले में पूरा सस्ता और बढ़िया खाना भाई के पास से मिलता है, क्योंकि ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। यहाँ पे 4-5 जगह घूमने के बाद ये जगह मैंने डिस्कवर किया है। देखिए अभी मैं क्या खा रहा हूँ, बॉइल्ड एग है, आलू का पराठा, आचार, प्याज और ये एक बढ़िया सा चीज़, और इससे खाएंगे। खाने के बाद हम पियेंगे गरम गरम चाय, उसके बाद डायरेक्ट चलेंगे खारदुंगला। अभी मैं जल्दी से खा लेता हूँ क्योंकि ऑलरेडी 9 बज गया है, बहुत लेट हो चुका है। रास्ते में मिलेंगे। ये खारदुंगला जाने का रोड जो कि बहुत ही खतरनाक है, और रोड भी बहुत पतला सा रोड है यहाँ पे। तो ये है कंप्लीट ले टाउन। भाई रोड देख रहे हो आप, मतलब बिल्कुल ही खतरनाक रोड है। मतलब इतना पतला सा रोड, इतना सा रोड, और यहाँ पर भी क्रॉसिंग वगैरह होता रहता है। मेरा पल्सर बिल्कुल भी पावर नहीं दे रहा है, जितना भी खींच लूँ और 40-45 से ज़्यादा नहीं जा रहा है। भाई साहब थोड़ा आगे का नज़ारा देखिए, बर्फ़ का पहाड़। हम लोग जब खारदुंगला जाएंगे ना, तो ऐसे ही सबसे ऊंचा जो पहाड़ होगा ना, पूरा बर्फ़ के ढका हुआ, पूरे उसके ऊंचे ऊपर चढ़ेंगे हम लोग। लो भाई ये तो डरा देने वाला रोड है। यहाँ पे गाड़ी का पावर बहुत ही डाउन होता है। मतलब यहाँ पर चाहिए कि गाड़ी जितना सीसी ज़्यादा हो ना, वो पावर देता है। मेरे गाड़ी 150 है, पल्सर 150। नॉर्मल रोड पे अच्छा चलता है, लेकिन जो यहाँ पे जो पावर डाउन होता है ना भाई साहब, क्या बताए। गाड़ी को जितना भी खींच लो, गाड़ी 30-35-40 तो मतलब मर जाएगा। करना कौन है ला ना, गाड़ी टाणू नहीं। तो ये हम लोग अभी हाईवे पे है। ये देखिए कितना सारे लोग जा रहे हैं खारदुंगला। तो हम लोग भी अभी निकलेंगे। हम रुके थे क्योंकि कन्ना का बैग थोड़ा ढीला हो गया था, ये पैकिंग करने के लिए रुके थे। अभी यहाँ से पैकिंग वगैरह पूरा ख़त्म हो गया। अभी हम लोग यहाँ से डायरेक्ट जाएंगे खारदुंगला टॉप। बहुत सारे राइडर्स जा रहे हैं। और एक 100cc बाइक में हीरो होंडा डिलक्स, सिटी डिलक्स लेकर एक बंदा जा रहा है। भाई देख लो तो सिटी डिलक्स ने डर नहीं जाऊँची। अरे भाई हमारा पास तो पल्सर है, हम डर रहे। वो 100cc बाइक लेके जा रहा है। कोई नहीं, हिम्मत दे दिया बंदे ने हम लोगों को। चलता है। ये अपना 100cc का हीरो होंडा सिटी डिलक्स है। इसको लेकर ये भाई साहब गुजरात से आए हैं। इसमें वो खारदुंगला मारेंगे। बच्चा गुजरात से आए हो, अब ये 100cc में पूरा खारदुंगला मारोगे? अरे सर आप तो महान हो, ग्रेट हो जी। गुजरात, अच्छा। हम लोग उड़ीसा से है। मानना पड़ेगा, वो 100cc में इतना सारा सामान, मगर मतलब उनका टेंट है, उनका कंबल है, चादर है, इतना सारा सामान लोड करके वो मतलब जा रहे हैं। पूरा खारदुंगला मारेंगे, पूरा लेह लद्दाख करेंगे। और हम ये 150cc में डर रहे हैं। और ये हमारा इंडियन आर्मी का गाड़ी जा रहा है। और यहाँ पे रास्ता इतना नैरो है कि मैं क्रॉस नहीं कर सकता ठीक से, इसीलिए मैं एक जगह पर रुक गया हूँ। गाड़ी क्रॉस करने के बाद हाँ गाड़ी चला गया। अभी मैं आगे बढ़ रहा हूँ क्योंकि रास्ता बहुत ही नैरो है, और वो ट्रक्स जो है ना, वो मतलब ठीक से हम लोग क्रॉस नहीं कर पा रहे थे, इसलिए मैं पीछे रुक गया था। अभी कान्हा भी आगे रुका है, मैं फिर से जाके आगे रुकूँगा अभी, क्योंकि रोड बहुत ही नैरो है। ट्रक क्रॉस करने के बाद इंडियन आर्मी का हम लोग जाएंगे आगे। और ये है हमारा रोड। कितना ऊपर चलना पड़ेगा। और खारदुंगला यहाँ से और है 28 किलोमीटर, और वो भी ऐसे चढ़ाई में ही है। मतलब अभी हमको 28 किलोमीटर से ऊपर ही ऊपर चढ़ना है हम लोगों को अभी।
अभी से गाड़ी का पावर इतना डाउन हो गया है कि मतलब गाड़ी खींच ही नहीं रहा है ठीक से। इस तरफ कुछ भी नहीं है और देखिए गाड़ी मतलब गैस से ऊपर जा रहा है। पर ऐसे करके हमको पूरा ऊपर जाना है। वो बर्फ़ जहाँ पे गिरा है ना वो पूरा ऊपर चढ़ना है आपको। भाई साहब हम लोग क्या है, हम लोग कुछ भी नहीं भाई साहब। भाई एक्टिवा से 2 जन ऊपर आ गए। अरे भाई व्हाट्सअप टू यू भाई। भाई हमको इसमें डर लग रहा है, गाड़ी पावर नहीं दे रहा है। क्या डरना मतलब गाड़ी खींच खींच के 40 42 40। खुद बोल रहा हूँ, ये देख कितनी गंदी हालत है फिर भी लेके जा रहा हूँ। क्या भाई, बस ठंड है इसलिए पहन रहा हूँ। मतलब भाई आपको मानना पड़ा एक्टिवा से कर दूंगा। एक्टिवा से खत्म देखेंगे। हर्षव भाई हर्षव। मेरे को बाइक नहीं आती चलाना। आती तो मैं तो जी उड़ीसा से। आप कहाँ जा रहे हो? अभी हम लोग जाएंगे खारदुंगला होकर पैंगोंग होकर मनाली होकर जाएंगे। खरदुंगला होकर नुब्रा होकर हाँ। पेनांग होकर फिर मनाली होकर रिटर्न करेंगे फिर बट अबाउट समोरीरी। हाँ बहुत सब एरिया कवर करेंगे। अभी यहाँ लोकल हो गया नहीं तो बैगेज वगैरह भी नहीं है। इसके अंदर है। अच्छा अच्छा, कहाँ से हो आप? ये हिमाचल से। मैं हिमाचल से हूँ बट चंडीगढ़ रहता हूँ। अच्छा उड़ीसा। उड़ीसा मैं जगन्नाथपुरी गया हूँ। मेरा घर है पूरी। मेरा वो गाड़ी देखिए OD 13 पूरी का गाड़ी है। से लेके आए हो? मैं काजू लेके आया था, कच्चे काजू होते हैं ना वहाँ। हाँ मंदिर के बगल में बेचते हैं। ऑयल वॉइल करके सुखाया फिर खाया, मजा आया। और भाई देख लो आगे का नज़ारा। सामने पूरा बर्फ का ढेर है, पूरा बर्फ का पहाड़। और रोड देख रहे हो भाई, इतना इतना कंजेस्टेड रोड है। मतलब इतना सा इधर उधर मतलब जान से गया है। वहाँ पे देखो पत्थर वो पहाड़ी में वो है रोड, वो ऊपर बर्फ में, वहाँ पे अभी हम लोगों को जाना है। यहाँ पे हमारा परमिट चेक किया जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना सारा राइडर्स है। देख सकते हैं यहाँ पे कितना सारा राइडर्स है। ये सब यहाँ पे परमिट चेक किया जाएगा। हमारा परमिट ऑलरेडी ऑप्शन आगे आके चेक कर दिया था, शो कर दिया था। अभी हम लोग निकल रहे हैं यहाँ से। जो हम परमिट वगैरह बनाते हैं ना तो यहाँ पे चेक किया जाता है। ATM खोजी खोजी बेड़ा खराब। 10टा ATM खोजिलु 10टा का खराब। गोटे ATM रे पैसा लोड होता अपेक्षा 10 मिनट पैसा लोड कला तापर उठेलु। हाँ मिलिला फाइनाली। एटी अरे कितने राइडर आसन देखी चटी। बाइक आसते कौटू? हाँ रास्ता देखी तो ऊपर भाई साहब, वो देख रहे हो रास्ता ऊपर। हमको चढ़ना है उसका ऊपर, पूरा ऊपर जाना है हम लोगों को। गोटे गोटे होंडा एक्टिवा दी जन आसते पछरे। होंडा एक्टिवा तुम फेल मारिगल, तुम फेल। होंडा एक्टिवा दी जन आसते चंडीगढ़ रु बट एक्टिवा खारदुंगला पैंगोंग मारे 3 जन। फाइनली हम लोग टॉप पे तो नहीं पहुंचे, थोड़ा ऊपर पहुंच चुके हैं। थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है ब्रीदिंग का, इसलिए हम यहाँ पे थोड़ा रेस्ट लिए पानी पियेंगे फिर ऊपर जाएंगे। पीछे आप लोग देख रहे हैं पूरा बर्फ़ का पहाड़ है। और ये जो रोड है हम लोग देख रहे हैं ना, ये जो रोड घूम घूम के ऊपर जा रहे, ऊपर बर्फ़, वो पूरा ऊपर हम लोगों को जाना है। वहाँ पे रोड दिख रहा है, देखिए पूरा ऊपर तक जाएंगे। और यहाँ पे थोड़ा पानी पियेंगे। जो ब्रीदिंग का प्रॉब्लम है वो थोड़ा सॉर्ट आउट होगा, उसके बाद हम लोग ऊपर जाएंगे।